इसमें उतनी हैसियत बनानी पड़ेगी। माँ, हैसियत कैसे बनती है? मैं रोज इसे यहाँ इसलिए लाती हूँ साहब, ताकि ये एक चीज कभी ना भूले कि इस बस्ते में और इसमें सिर्फ इसकी मेहनत का फासला है। और अगर इसको जीवन में कोई भी चीज चाहिए तो उसे पाने के लिए पहले इसे अपनी हैसियत बनानी पड़ेगी, जिसके लिए इसे मेहनत करनी होगी।